माई सेल्फ चंदू मिश्रा और आप लोग देख रहे हैं कि प्रैंक्स। फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के लेके आए एक मस्त वीडियो। सो प्लीज देखिए, कहीं जाइए मत, दो कप की बोतल लेके बैठिए क्योंकि हंसी बहुत आने वाली है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा वीडियो? क्या बोलना चाह रहा है? लाइक करो भाई और शेयर करो भाई और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, नोटिफिकेशन का बेल भी दबाओ और ये काट लेगा भाई। चलो